सो गाइज आज हमने एक पीसी बिल्ड किया है 65,800 के बजट में। ये जो पीसी बिल्ड हुआ है ऑडियो मिक्सिंग और वीडियो एडिटिंग के लिए हुआ है। इसमें जो कंपोनेंट्स यूज करें वो यूज करें i7 का 12 जनरेशन है, B760 का Asus का मदरबोर्ड है, DDR5 विद वाईफाई एंड ब्लूटूथ और 16GB की रैम है, 5600 मेगाहर्ट्ज में ग्राफिक कार्ड है, RTX का 3050 6GB में। कैबिनेट है कोको स्पोर्ट्स की कोर 200 पावर सप्लाई है 650 वाट की एंटी स्पोर्ट्स। और इसमें जो लिक्विड कूलर यूज किया है वो यूज किया है डीपकूल का LE240 V2। सो अगर आप भी ऐसा कोई पीसी बिल्ड कराना चाहते हैं, चाहे वो गेमिंग हो, चाहे वो एडिटिंग हो, चाहे वो स्ट्रीमिंग हो या कोडिंग हो, सो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी शॉप पे विजिट कर सकते हैं। थैंक यू।